kind of rain, New Zealand. So this is prairie means US plus Canada, steppe means Eurasia, including Central Asia. I discussed the nomadic herding of Central Asia, all Kyrgyz people, Kazakh people, Mongol people, they are the nomads. They keep migrating from one place to another in the steppe grassland. And the Pampas in Argentina. Argentina and South Downs in Southeast Australia. This is Australia, well in South Africa only. South Africa. And Pustas is Hungary. And Canterbury is New Zealand. So these are the grasslands, wherever the temperate regions are there, they have the vast grassland and they have vast area to cultivate, and they have suitable climate only for this climatic condition to grow the wheat. They take only one crop in a year, so that is only in the summer season. Summer, they don't have true summer. Their summer are called spring season. Summer to hamari hoti hai India mein. So where low winds are blowing, temperature rises above 40 degrees Celsius. They are the summer, but they don't have the true summers. But the summers in the temperate climate are called spring season. So they take their crop during spring season. Like, let me tell you, the temperate, I'm just talking about commercial food grain farming. Commercial food grain farming, let me give you one example of prairie grassland. Prairie grassland mein commercial food grain farming kyon hoti hai? Like, suppose if I construct, this is the map of USA. In USA, like 0 degrees isotherm, average 0 degree. In the month of, say, this is, I hope you are getting, this is the USA. These are the different lakes are there. And this is part of USA. In this, this is like this. In the month of, in the month of, say, June. Sorry, not June. This is the month of December. In the month of December, this is 0 degree isotherm. Means 0 degree is passes almost through the central part of USA. So 0 degree jahan gaye, isse upar to kheti baadi ho hi nahi sakti. It is frozen. So, and in the month of, because this area is the Rockies Mountains. This is Rockies. So this is the mountain. This is all Appalachian Mountains. Appalachian Mountains. Appalachians. These are the relict mountains. These are the young fold mountains. And the central part is the prairie grassland. And this prairie up to here, there is no crop. And the same, jab sun shifted northward, jab garmi hogi, to kya hoga? 0 degree kya hoga? 0 degree shifted northward. So 0 degree yahan aa jata hai in the month of June. This 0 degree shifted northward. So in this season, you can say from February, March, April, May, June. These are the 4 months. When May, June, July, August. So it is this area that include Canada and USA. So it is May, June, July and August. These are the 4 months when 0 degree shifted north of northern part of Canada. It passes through Canada. So this area have suitable climate to cultivate the crop, and that is wheat crop in these months. So these months, it is called spring season. Or December mein kya hoga ye? December mein to it's a permafrost season. So December mein bhi, they cannot take crop. So in these months, in May, June, July, August, they take
this crop, that is one crop in a year, so that is called spring wheat season. So commercial, this is a vast area, plain topography, featureless topography, and fertile agricultural soil, good for cultivating the wheat. Actually, wheat require minimum amount of water. Like the wheat in North India registered Green Revolution. जो हरित क्रांति आई थी वो गेहूं के लिए आई थी, ना कि चावल के या दूसरी क्रॉप के लिए. बिकॉज हाइल्ड वेराइटी सीड्स वी इंट्रोड्यूस्ड वेराइटीज ऑफ वीट ओनली इन पंजाब. एंड बेसिकली दैट इज बिकॉज ऑफ द सूटेबिलिटी ऑफ क्लाइमेट एंड द वेस्टर्न डिस्टर्बेंस द क्लाइमेट. वेस्टर्न डिस्टर्बेंस यील्ड्स जो आजकल चल रहे हैं विंटर में, दिसंबर जनवरी फरवरी अप टू फरवरी, sometimes in the March also we have the disturbance, temperate cyclonic turbulence takes place in northwest India. तो उसमें क्या होती है, थोड़ी बहुत drizzling, raining, showering, थोड़ी थोड़ी बारिश होती रहती है दो दिन तक तीन दिन तक कहीं कहीं, because these winds are coming from the interior of the continents, so they cannot carry much moisture along with, so they yield lesser amount of rain. And drizzling is dominating, and that drizzling is sufficient for growing the wheat. गेहूं के लिए थोड़ी थोड़ी बारिश. So western disturbance in northwest India, पंजाब में जो western disturbance होती है उससे बहुत हरियाणा में, western यूपी में, northern India में, that is very ideal, that is very supportive for the mass production of wheat. So wheat को पैदा करने के लिए, so this area also received. एक्चुअली अगर अमेरिका के बीच में एक लाइन मैं ऐसे खींचूं, मैंने आइसोथर्म तो ये बना दिया, अगर मैं एक लाइन ऐसे भी करूं तो दिस इज कॉल्ड आइसो हाइट. आइसो हाइट अमेरिका के सेंट्रल पार्ट से इसको 50 सेंटीमीटर कहेंगे, 50 सेंटीमीटर. इधर जाएंगे तो 50 सेंटीमीटर से ज्यादा बारिश होगी और इधर जाएंगे तो 50 सेंटीमीटर से कम बारिश होगी. तो अंदर वाले एरिया में 50 सेंटीमीटर से कम बारिश होगी, इधर 50 सेंटीमीटर से ज्यादा बारिश होगी. मोर द रेन, सो व्हाट विल बी द केमिकल कंपोजिशन ऑफ सोयल. ज्यादा बारिश होगी तो ऑल द न्यूट्रिएंट्स विल वॉश आउट फ्रॉम द सोयल, एंड व्हाट विल लेफ्ट बिहाइंड, ओनली केमिकली नॉन रिएक्टिव मटेरियल. जो केमिकल बारिश से जो धुलेंगे नहीं वही चीज तो रह जाएगी ना, जो केमिकल से रिएक्शन करेंगे वो साफ हो जाएगा. सो बेसिकली इन दिस एरिया this soil is called pedalfer, P-E-D-A, peda, pedo means soil, fer means ferrous. इधर ज़्यादा बारिश होगी तो chemicals तो सारे निकल जाएंगे, ferric oxide बचेगा, that is called kind of reddish soil. This is called pedalfer, F-E-R, soil, ferrous dominated soil. और जहाँ बारिश कम होगी 50 सेंटीमीटर से उसमें chemical बहुत ज़्यादा होंगे. So it is called pedocal, P-E-D-O-C-A-L, pedalfer and pedocal. This soil, so wheat can be cultivated in pedocal soil, जहाँ 50 सेंटीमीटर से कम बारिश होती है वहाँ भी गेहूँ हो सकता है, जहाँ 50 सेंटीमीटर से ज़्यादा बारिश होती है वहाँ भी गेहूँ हो सकता है. But it require ये महीने 0 degree से नीचे नीचे होगा इससे. So there are the some states of Canada like Saskatchewan, Manitoba and Winnipeg, all this region is the prairie grassland. But basically it is USA, Illinois, Minnesota and in the south up to Texas, Kansas, Texas, Omaha and this up to you can say Kentucky, Ohio. This central part of USA is known for prairie grassland. वो इतने बड़े grassland हैं, they don't have human habitation, इंसान नहीं है. So every farmland is of 5 km by 5 km is one farmland. Can you imagine what is the size of farmland in India? It is in acres. What is the size of 1 acre? 1 acre is, मैंने आपको बताया था भाई, 4,840 yard square. So this is हमारे यहाँ acre है. This Shivaji College is spread over in 5 acre of land. So यहाँ छोटे छोटे हैं
इंडिया में, बट इन इन दिस एरिया वी हैव द एकड़, वी हैव द फार्म लैंड इन किलोमीटर्स. सो बेसिकली इन द बिगनिंग आई डिस्कस देर आर द टू टाइप ऑफ फार्मिंग. वन इज एक्सटेंसिव, वन इज इंटेंसिव. इंटेंसिव वेयर ईच एंड एवरी इंच ऑफ लैंड इज यूज. एक्सटेंसिव वी यूज द लैंड एक्सटेंसिवली. Some of the we don't irrigate. Land may be may not be leveled. Ubad khabad hai, it is undulated. Land, the quality of the soil may be poor, and it may be stony, it may be sandy, it may be salinity, it may be water logging. Because agar 10 kilometer by 10 kilometer ka farm land hai, to wahan kisan ek ek inch pe kaise jaake dekhega? Labor input is minimum. लोग तो काम ही नहीं करते. सो इन सच कंडीशन वी कैन सी वी हैव सच टाइप ऑफ फार्मलैंड्स. दे आर द वास्ट फार्मलैंड्स. सो इन दोज वास्ट फार्मलैंड्स वी हैव अ डिफरेंट टाइप ऑफ फार्मिंग. सो हिंदुस्तान के फार्मलैंड और यहाँ के फार्मलैंड की नेचर बदल जाती है. दिस एरिया ऑफ यूएसए इज हैविंग पॉपुलेशन डेंसिटी से लेस देन 30% पर स्क्वेयर किलोमीटर. इन वन स्क्वेयर किलोमीटर लेस देन 30 means 30% per square kilometer. Density is almost 1/10 to the density of India, less than 1/12 to the density of India. So such a small density, population density. So in that density, labor input is minimum, human investment is minimum, and area of the farmlands are vast. Let's write some of the properties of commercial food grain farming. So just I'll give you the five properties of commercial food grain farming. Let me write first commercial, one type of commercial. Food grain farming. Commercial food grain farming, because all these countries, here I gave you the name of these countries where temperate grassland is there, they all are performing commercial food grain farming. And let me tell you, in 1971 war, in my childhood I can recall the moment, by that time India was a overpopulated country. Technology badi aaj, 1971 mein our population was 54 crore. Now as Modi saab kitni bolte hain, 125 crore. लेकिन आज ओवर पॉपुलेटेड नहीं कहते, आज पॉपुलेशन एक्सप्लोजन नहीं कहते. 54 करोड़ को हम पॉपुलेशन एक्सप्लोजन कहते थे. एंड वी वर इंपोर्टिंग फूड फ्रॉम यूएसए. एंड बिकॉज ऑफ द पार्टीशन ऑफ पाकिस्तान इनटू टू पीसेस, ईस्ट पाकिस्तान वेस्ट पाकिस्तान, फॉर्मेशन ऑफ बांग्लादेश, अमेरिका गेट एनॉयड एंड स्टॉप सप्लाइंग फूड ग्रेन टू इंडिया. सो व्हाट हैपेंड? सो इंडिया वाज लाइक ऑल द एंड द वॉर वाज इन विंटर. All the ports of Russia were frozen. We could not get food grain from Russia. Then even before that, 65 war maybe, our Prime Minister Lal Bahadur Shastri said, all Indians should fast for one day in a week. Sab pure desh ne enter. That was the solidarity. Solidarity comes from inside, from their feelings. Every citizen of India started making fast for one day in a week. कि भाई हमारे देश में खाना कम है, तो अमेरिका ने, there is PL 480. PL 480 means public law 480. That is the law of USA in the constitution of USA. कोई अमेरिका के इंटरेस्ट के खिलाफ कोई कंट्री काम करेगा तो उसपे PL 480 लगा के उसपे ट्रेड बैन लगा दिया जाएगा. Like what is facing today, Iran is facing. South Korea, North Korea is facing. So these are the countries facing ban of under PL 480. Under Ford Foundation they were supplying food grain. उन्होंने मना कर दिया कि अब इंडिया ने तो ऐसा काम किया है, पाकिस्तान को तोड़ दिया है, हम नहीं देते इनको खाना. So that was the time. All these, then India approached to Russia. Russia के सारे port frozen थे. Then India approached to Argentina. Argentina refused. No, we will not supply because हम India को गेहूँ बेच के अमेरिका की नाराजगी नहीं ले सकते. Same audit was done by Australia. Australia ने मना कर दिया. So India, that was very important time period के हमारी green revolution में जब अनाज भी नहीं था,
देन ग्रीन रेवोल्यूशन, सभी किसानों ने भी बहुत मेहनत की. देन द फार्मर ऑफ नॉर्थ वेस्ट इंडिया, देन दे शिफ्टेड फ्रॉम सब्सिस्टेंस टू कॉमर्शियल फार्मिंग. सो इन कॉमर्शियल फूड ग्रेन फार्मिंग, आई विल गिव यू the in all these regions just 4-5 properties I'll give you about the commercial food grain farming. One is crop specialization. This is in commercial food grain farming, the most important is crop specialization. Crop specialization means monoculture. आजकल जो इंडिया फेस कर रहा है, द प्रॉब्लम वी आर फेसिंग, लेट मी टेल यू, इन पंजाब आई वाज लिसनिंग वन लेक्चर ऑफ वन ऑफ द प्रोफेसर ऑफ पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी पटियाला. अभी रोहतक यूनिवर्सिटी में देयर वाज वन लेक्चर आई वाज लिसनिंग इन द डिपार्टमेंट इन वन ऑफ द कॉलेज. ही सेड इन 1951 पंजाब हैड 17 कॉमन क्रॉप्स. And 17 crops were dominating both the seasons. अलग अलग तरह की 17 टाइप की खरीफ में क्रॉप ग्रो करते थे, 17 टाइप की रबी सीजन में क्रॉप ग्रो करते थे. And now it has reduced to 2-3-4 crops. 4 types of crops in rabi and 4 types of crops of wheat. खरीफ सीजन गेहूं के साथ थोड़ा बहुत they grow. Little bit of oil seeds, you can say mustard. They grow little bit of, you can say some paddy. They started growing some vegetable and peas. This is called mono. अभी आप जाएंगे, when we travel to Punjab in this season, you will find only wheat and wheat. You may cross National Highway 1 throughout the Punjab, you will find only wheat. This is monoculture. This is not good for the economy of the country with biodiversity. हमारी crop की biodiversity घट के इंडिया में monoculture पे आ गई है. इनके यहाँ इतने cold climate में गेहूं के सिवा कुछ पैदा ही नहीं हो सकता, इसलिए they are bound to grow wheat. But हमारे यहाँ तो बहुत सारी चीजें पैदा हो सकती हैं. But we are shifting to wheat. अब हमारे यहाँ pulses नहीं है. मार्केट में दाल खरीदने जाओ, कोई भी दाल 100 रुपए किलो से सस्ती नहीं है. गेहूं 20 रुपए किलो, दाल 100 रुपया किलो. क्या है मतलब किसान दाल क्यों नहीं पैदा करता? बिकॉज दे आर शिफ्टिंग टू मोनोकल्चर. उसके बहुत सारे फैक्टर है, मार्केटिंग इज फैक्टर, डिजीजेस आर फैक्टर्स, क्रॉप सर्वाइवल इज द फैक्टर. दाल की फसलों में बहुत जल्दी पेस्ट लगता है, इंसेक्ट लगता है, उसके फेलियर होने के चांसेस हैं. लेकिन गेहूं को एश्योर्ड रिटर्न की गारंटी होती है, इसलिए वो बार बार गेहूं ही उगाते हैं. सो दिस इज कॉल्ड मोनोकल्चर. क्रॉप स्पेशलाइजेशन मींस दे आर स्पेशलाइज्ड टू वन क्रॉप. ऑल फार्मर्स यूज टू ग्रो वन क्रॉप एवरीवेयर थ्रू आउट द प्रेरी. दे ग्रो वन सीड, वन वेराइटी ऑफ सीड, इवन इन फॉर 10 or 20 किलोमीटर कॉन्टिन्यूसली देर इज वन वेराइटी ऑफ सीड. इवन लाइक हमारे यहाँ तो हर किसान किसी से पूछो क्या बो रहे, सरबती, दूसरा बोलेगा सुनहरा, तीसरा बोलेगा लर्मा, चौथा किसान बोलेगा मैंने सोनाली का ग्रो किया है, अगले किसान से पूछेंगे HD 1553, नेक्स्ट किसान कहेगा C308, C308, दैट इज द इंडिजेनस एक्जोटिक वेराइटी ऑफ द वीट. हर किसान अलग अलग गेहूँ उगाता है वेराइटी, लेकिन वहाँ एक ही वेराइटी का, बिकॉज क्लाइमेट उसके लिए. व्हाई इट इज सो? बिकॉज दे यूज मैक्सिमम मशीन्स, इसलिए उनको मशीन को एक ही वैरायटी में मशीन यूज करना आसान होता है. सो यू केम टू नो व्हाट इज क्रॉप स्पेशलाइजेशन? ओनली वन क्रॉप, नो मिक्सचर, नो क्रॉपिंग. हमारे यहाँ एक बहुत सारा, वी हैड द मिक्स क्रॉपिंग. एक ही क्रॉप में गेहूं के अंदर ही दे मिक्स द बार्ले में ही कुछ सीड मिला देते हैं ओट, और उसी में कुछ सीड मिलाते हैं पीज, उसी में राजस्थान में देखेंगे उसी में कुछ सीड मिला देते हैं ग्राम. एक ही खेत में एक ही टाइम पे, बिकॉज इट इज ड्रॉट प्रोन एग्रीकल्चर, रेन फेड एग्रीकल्चर. ये नहीं तो ये हो जाएगी, ये नहीं तो ये हो जाएगी, ये नहीं तो कुछ तो होगा. सो दैट इज काइंड ऑफ, देर इज अ कॉमन टर्मिनोलॉजी इन रूरल इंडिया, गोचनी. गो मीन्स गेहूं,
चनी मीन्स चना, गेहूं और चना तो मिला के सारे राजस्थान में, मध्य प्रदेश में, महाराष्ट्र में, गुजरात में ग्रो करते ही करते, बिकॉज दिस इज रेन फेड, जहाँ बारिश नहीं होती, बिकॉज विंटर में बारिश सिर्फ नॉर्थ इंडिया में होती है, थोड़ा सा भी ग्वालियर से साउथ में जाएंगे तो बारिश नहीं होती, तो ऐसी कंडीशन में जहाँ इरीगेशन नहीं है, दे मिक्स द क्रॉप्स, सो वी हैव द डाइवर्सिटी, हमारी डाइवर्सिटी नॉर्थ इंडिया में कम हो गई है, दैट इज़ वेरी डेंजरस, हालांकि पूरे कंट्री में क्रॉप डाइवर्सिटी ज़्यादा हो गई है, मोनोकल्चर ज़्यादा हो गया, बट नॉर्थ इंडिया में बहुत ज़्यादा हुआ है, सो दे हैव द क्रॉप स्पेशलाइजेशन, वन टाइप ऑफ क्रॉप, देन दे हैव द लार्ज साइज ऑफ फील्ड, फील्ड साइज इज 5 किलोमीटर बाई 5 किलोमीटर, दिस इज इन हेक्टेयर्स, से 5,000 to 10,000 हेक्टेयर्स, दिस इज वन फील्ड ऑफ दिस साइज, कैन यू इमेजिन, दिस इज काइंड ऑफ दिस इज द साइज ऑफ फार्म लैंड्स, like in India, eastern India, the most important problem of eastern India, we cannot apply use machines because farm sizes are smaller and getting smaller and unorganized, we cannot use tractor, we cannot construct tube wells, sabhi kisan apna apna tube well nahi bana sakte, agar bada farm land hai to tube well lagayega, chota laga hi nahi sakte, so जितना छोटा फार्म साइज हो जाता है, इंटेंसिटी लेबर इनपुट बढ़ जाती है, मशीनों का यूज नहीं हो सकता, सो दैट दिस इज द प्रॉब्लम कि ग्रीन रेवोल्यूशन ईस्टर्न इंडिया तक नहीं पहुंच पाया, इवन आफ्टर सो मेनी एडवांटेजेस, ईस्टर्न इंडिया सोयल इज फर्टाइल, वाटर इज अवेलेबल, लैंड इज लेबल्ड, फार्मर्स आर हार्ड वर्किंग, बट बिकॉज प्लॉट साइज इज वेरी स्मॉल, हियर प्लॉट साइज इज लार्ज लार्ज एंड लार्ज, कितना बड़ा, लेट मी टेल यू, आई वॉज ट्रैवलिंग, एक छोटा सा एक्सपीरियंस बताता हूँ, उससे आप समझ जाएंगे, आई वॉज ट्रैवलिंग समवेयर हियर इन मिनीटोबा से, मैं कहीं सस्केचवान में ट्रैवल कर रहा था, आई वॉज ऑल अलोन ऑन माई कार, आई हायर्ड ए कार एंड आई वॉज ट्रैवलिंग फ्रॉम ईस्ट कोस्ट, क्यूबेक से वैंकूवर जा रहा था, इट वॉज ऑल ऑलमोस्ट 12-13 डेज चलते चलते 12-13 दिन हो गए थे टेंट लगा लगा के, एंड वंस आई लॉस्ट द रूट, बिकॉज प्रेरी हैज मोनोटोनी, प्रेरी ग्रासलैंड में इतनी मोनोटोनी है, एवरीथिंग इज यूनिफॉर्मली प्लेन एवरीवेयर, जहाँ भी हम देखेंगे सब प्लेन दिखेगा, और सन की डायरेक्शन थोड़ी सी भी गड़बड़ हुई तो हमें सब कुछ नॉर्थ ईस्ट साउथ पता ही नहीं चलता कहाँ जा रहे हैं, सो आई लॉस्ट द रूट एंड आई रीच्ड, आई डोंट नो कहाँ चला गया, आई ट्रेवल्ड फॉर हंड्रेड्स ऑफ किलोमीटर विदाउट एनी डायरेक्शन and I lost the GPS connection, it was almost a decade year ago, and I saw, मुझे वहाँ बहुत खुशी हुई, that was the happiest moment in my life, I saw two Indians, तो Sikh married couple, and I found वो हिंदुस्तानी, या तो इंसान ही नहीं दिख रहा था, और वो भी इंडियन, और वो भी पंजाबी, इतने अच्छे लोग, पंजाबी लोग, इतने दिल के अच्छे, और वही मिल गए, and I was hungry, और पंजाबी मिल जाए तो खाने वाले तो होते हैं, एंड और जिसको 15 दिन से हिंदुस्तान का खाना ही ना मिला और हिंदुस्तानी लोग भी दिख जाए तो कितनी बड़ी, आई वॉज वेरी हैप्पी, आई आस्क्ड देम, अंकल आई लॉस्ट द रूट, उन्होंने कहा हाँ बेटे हमें पता है, यहाँ कोई और आ ही नहीं सकता, भूला भटका ही आएगा, देन आई ड्रॉप, आई हैड वंडरफुल लंच उनके साथ, उनके टावर पे गया, दे हैव ए टावर एंड ऑन द टावर दे हैड, आई सेड अंकल क्या करते हैं आप, खेती करते हैं, आप खेती जैसे तो लगते नहीं सूट बूट में, एवरीथिंग इज बाय मशीन, क्या करते हैं, उन्होंने कंप्यूटर दिखाया, कंप्यूटर में प्रोग्राम फिट किया हुआ था, 1 किलोमीटर ट्रैक्टर ऐसे चलेगा फिर 1 किलोमीटर वापस आएगा, मैंने कहा चलाता कौन है, बोले मशीन, सो नो मीन्स अपने आप मशीन चलती है, प्रोग्राम कंप्यूटर फीड करते हैं, मैंने कहा अंकल रहते कहाँ है, टोरंटो, टोरंटो यहाँ से 4,000 किलोमीटर है, दिल्ली से बैंगलोर 3,500 किलोमीटर है, इतना तो बोले एयर स्कूटर मीन्स वहाँ सब किसानों के पास एयर स्कूटर, मैंने कहा कहाँ यहाँ टेक ऑफ लैंडिंग कहाँ करोगे, अगर टेक ऑफ टोरंटो तो दिस लेक इज देयर, लेक में ही लैंड करते हैं, इंडिया में तो अभी इंट्रोड्यूस किया है ना मोदी जी ने अभी इलेक्शन में, गुजरात इलेक्शन में, पानी से पानी पे, वहाँ एयर स्कूटर बहुत पहले से हैं, पानी से पानी पे, किसी को कोई रनवे की जरूरत ही नहीं है, सो
So most of the farmers doing farming here, they are so enterprising, they carry helicopter, they carry aircraft, and uspe jo, when they use machines, say fertilizer spray karna hai to aircraft mein hi liquid uske usme liquid fertilizer store kar lete hain, usme pest bhi dal dete hain, usme insecticide bhi dal dete hain, pesticide bhi dalte hain, usi mein weedicide bhi mila dete hain fertilizer ke liquid mein, aur aircraft ko kheton ke upar se chalate hain, barish karte hue chale jate hain, fertilizer bhi, pesticide bhi, insecticide bhi, weedicide bhi, aur kya chahiye, aur moisture bhi. So they are like everything is done by aircraft. Agar aise mein agar monoculture na ho to kya ho, ek weedicide ek hi crop pe kaam karta hai, agar dusri crop aa jaye to wo crop weedicide kaam nahi karega, isliye wo monoculture unki zarurat hai. Monoculture is a need of those people. So basically this is crop specialization, and they have large farm size, so they are using machines. Maximum C point is maximum use of machines, you can say machines. जितना भी मशीन, जितना भी यूज हो सकता है मशीन का, एयरक्राफ्ट से ही सारा काम करते हैं. काम करने वाले कितने हैं, कितने लोग बताए थे मैंने, द सिख फैमिली, ओनली टू, हस्बैंड एंड वाइफ, एंड ऑल द टाइम दे आर नॉट स्टेइंग इन देयर फील्ड. और मशीन से, अगर अपने आप मशीन कल्टीवेट कर रही है और उसको कोई देख भी नहीं रहा है, इट मीन्स दे आर नॉट यूजिंग द लैंड इंटेंसिवली. कहीं उबड़ खाबड़ है, कहीं वीडी वीड्स लगी हुई है, कहीं सोयल क्वालिटी खराब है, कहीं वाटर लॉगिंग हो गई है, कौन देखेगा इतनी दूर तक, कौन देखने जाएगा. सो एवरीथिंग इज, सो दैट इज, दैट्स व्हाई दैट सोयल, दैट एग्रीकल्चर इज कॉल्ड एक्सटेंसिव एग्रीकल्चर. सो दैट इज अनदर प्रॉपर्टी ऑफ दिस फार्मिंग इज एक्सटेंसिव फार्मिंग. सो दिस कॉमर्शियल फूड ग्रेन फार्मिंग इज basically for wheat, and this is extensive farming. So this is maximum use of machines, and this is extensive farming, extensive land use. इतना land use को बहुत use नहीं करते, कुछ खाली छूट गया तो छूट गया. मैंने intensive farming का example दिया था ना, एक किसान क्या कर रहा था, एक line में गेहूं नहीं था तो मैनुअली गेहूं उसमें बीज डाल के, और कि ये जगह खाली रह जाएगी, दैट वॉज इंटेंसिव. और यहाँ एकर्स, हेक्टेयर्स जगह खाली पड़ी रहती है, उनको नहीं है तो नहीं है, एंड इतनी बड़ी लैंड है तो उसमें इरीगेशन कौन करेगा, दे डोंट इरीगेट, इट्स ऑल ड्राई लैंड. सो इट इज ड्राई लैंड, सो ड्राई लैंड प्लस रेन फेड. बारिश आ गई तो ठीक है, अदरवाइज भगवान भरोसे है, बिकॉज इन टेम्परेट ग्रास लैंड रेन इज एश्योर्ड, वहाँ बारिश जरूर होती है. और इन टेम्परेट ग्रास लैंड्स, टेम्परेट कंडीशंस, दे रिसीव सब्सटेंशियल अमाउंट ऑफ रेन, सो वहाँ क्रॉप फेल्योर होने के चांसेस नहीं है, बट दे डोंट इरीगेट. अगर बारिश नहीं आई तो छोड़ दिया, वेस्ट हो गया तो हो जाने दो, बिकॉज इतने बड़े बड़े फार्म लैंड में दो लोग कैसे इरीगेट करेंगे वहाँ ट्यूबवेल लगा के. सो दे डोंट हैव द नेटवर्क ऑफ इरीगेशन, Neither they have the enclosure. मेरा यहाँ तक है, पूरा अमेरिका कनाडा तो लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड पे बना हुआ है, वहाँ ये नहीं खींचते कि मेरा ये यहाँ. तो इंडिया में तो मैं तो बहुत सारे केसेस वकीलों से बात करता हूँ, ज़्यादा पता चलता है, ज़्यादातर कोर्ट में केसेस खेत के बंटवारे पे हैं, ये मेरा और ये इधर इसका, इसने ऐसे घुमा लिया खेत पे, झगड़े हो जाते हैं, और वहां उनको ये पता ही नहीं रहता. सो लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड जीपीएस बताएगा यहां तक इसका है, ओके, बिकॉज दैट इज द न्यू वर्ल्ड. सो दे आर डूइंग, दिस इज ड्राईलैंड फार्मिंग एंड एक्सटेंसिव फार्मिंग इज द, दिस ड्राईलैंड नेचर ऑफ इरिगेशन इज द कैरेक्टर ऑफ एक्सटेंसिव फार्मिंग. सो सोयल इज, सोयल फर्टिलिटी, टू मेंटेन द सोयल फर्टिलिटी दे आर नॉट टेकिंग मेनी मेजर्स, बहुत ज़्यादा मीजर नहीं लेते, बिकॉज वहाँ इतनी ज़्यादा बात